पेड्रो की खांसी। सारे बच्चे स्कूल में हैं। पेप्पा और उसके दोस्त आज म्यूजिक सीख रहे हैं। मिस पॉली की थी डॉली। माफ करना मैडम गज़ेल। ये क्या? पेड्रो को खांसी हो गई। चिंता मत करो, मैं अभी डॉक्टर ब्राउन बेयर को फोन लगाती हूँ। डॉक्टर ब्राउन बेयर बोल रहा हूँ। हेलो डॉक्टर, मैं मैडम गज़ेल बोल रही हूँ। मेरा एक स्टूडेंट बीमार है। घबराइए मत, मैं बस अभी पहुँचता हूँ। तो यहाँ कौन बीमार है? मुझे खांसी हुई है। अच्छा, तो ये बलगम वाली खांसी है या खराश वाली? मुझे नहीं पता, लेकिन ये कुछ इस तरह की है। और तुम्हें ये खांसी कब से है? जब मैडम गज़ेल ने गाना शुरू किया था। परेशानी वाली बात नहीं, पर पेड्रो की खांसी शायद फैल सकती है। फैल सकती है? इसका क्या मतलब? जब किसी को खांसी होती है, तब दूसरे को भी खांसी हो सकती है। क्या मुझे दवाई लेनी चाहिए? हाँ, बस एक चम्मच काफी है, पर शायद तुम्हें इसका स्वाद अच्छा न लगे। इसका टेस्ट तो बहुत ही बुरा है, करेले के जैम जैसा। थैंक यू डॉक्टर ब्राउन बेयर। फिर मिलेंगे। जैसा मैंने कहा था, पेड्रो की खांसी फैल रही है। डैनी डॉग और सूजी शीप को भी खांसी हो गई। चलो अपना मुंह खोलो। इसकी टेस्ट तो खराब हुए दही जैसी है, जैसे सड़ा हुआ फूल। शाबाश, तुम सभी ने अच्छे बच्चे की तरह दवाई ली। क्या आप कभी बीमार होते हैं डॉक्टर ब्राउन बेयर? नहीं पेप्पा, कभी नहीं होता, क्योंकि मैं हर रोज एक सेब खाता हूँ। फिर मिलेंगे। घर जाने का वक्त हो गया है और बच्चों के माँ बाप उन्हें लेने के लिए आए हैं। डैडी, मुझे खांसी हुई है। डॉक्टर ब्राउन बेयर आए थे, उन्होंने हमें दवाई दी और उस दवाई की टेस्ट बहुत खराब थी। मैडम गज़ेल, आप फिर से गाना गाइए ना। हाँ, क्यों नहीं पेप्पा। मिस पॉली की थी डॉली जो थी। ओह, ये क्या? पेड्रो की खांसी की वजह से अब सभी बड़े भी खांसने लगे। डॉक्टर ब्राउन बेयर बोल रहा हूँ। मैं हूँ पेप्पा पिग। अब बड़े लोग बीमार हो गए हैं। चिंता मत करो पेप्पा, मैं अभी पहुँचता हूँ। हेलो दोस्तों, क्या आपको पेड्रो की खांसी हो गई है? कोई बात नहीं, लाइन में खड़े हो जाओ और मुंह खोलो। इसका टेस्ट तो दही और पुराने सॉक्स जैसा है। हम सबका ख्याल रखने के लिए थैंक यू डॉक्टर ब्राउन बेयर। बीमार होने पर आपका ख्याल कौन रखता है? मेरा ख्याल कोई नहीं रखता, क्योंकि मैं बीमार नहीं होता। ओह, ये क्या? अब डॉक्टर ब्राउन बेयर को पेड्रो की खांसी हो गई। मेरी चिंता मत करो, फिर मिलेंगे। बेचारे डॉक्टर ब्राउन बेयर, वो बीमार है और उनका ख्याल रखने के लिए कोई भी नहीं है। कौन हो सकता है? हेलो, हम आपकी देखभाल करने आए हैं। ये आपके लिए कुछ फल और ये तकिए और ये है आपके लिए दवाई। इस दवाई की टेस्ट जैसे कस्टर्ड में हो सड़े हुए केले के टुकड़े। और ये गाना आपके लिए, जिससे आपको अच्छा लगेगा।